आखिर ये दो रॉड आपस में क्यों घिस रही हैं? तो आइए समझते हैं फ्रिक्शन वेल्डिंग के बारे में। फ्रिक्शन वेल्डिंग दो डिफरेंट मटेरियल को आपस में जोड़ने की एक प्रोसेस। कुछ और वेल्डिंग प्रोसेस के कंपैरिजन में फ्रिक्शन वेल्डिंग में फिल्टर मटेरियल इंट्रोड्यूस नहीं होता, जिससे ये सिंपल एंड कॉस्ट इफेक्टिव होती है। इस वेल्डिंग को रेलवे कंपोनेंट्स एंड एयरक्राफ्ट पार्ट्स में यूज किया जाता है। जब दो सॉलिड मेटल पीसेस को आपस में बिना कोई एक्सटर्नल हीट दिए रब किया जाता है, जिस वजह से इनके बीच में हीट प्रोड्यूस होती है और ये अपने मेल्टिंग स्टेज में पहुंच जाते हैं। फिर रबिंग बंद करके एक्सियल पार्ट को प्री डिटरमाइंड वैल्यू में पुश किया जाता है ताकि दोनों मेटल आपस में जुड़ जाएं और इनके बीच में जो ऑक्साइड्स या इम्प्योरिटीज हैं वो डोनट शेप में बाहर आ जाती है। इस प्रोसेस को फ्रिक्शन वेल्डिंग के नाम से